आज गलती से मुझसे इतनी ज्यादा स्टिकी स्लाइम बन चुकी है, वो भी कैसे। तो सबसे पहले मैंने इन एक्सपायर्ड सनस्क्रीन को इस बड़े से कंटेनर में डाला जिसमें हमें बहुत ज्यादा टाइम लगा, और उसके बाद मैंने ऐड किया इसमें शेविंग फोम जो कि बीच में ही खत्म हो गया। फिर हमने ऐड किया इसमें स्लाइम ग्लू, वो भी ट्रांसपेरेंट वाला। फिर हम करेंगे इसको मिक्स मिक्स मिक्स। और अभी ये थोड़ा अजीब लग रहा है, गंदे गंदे कमेंट्स मत करना, आई नो यू ऑल आर वेरी नॉटी। और हम इसके बाद ऐड कर देंगे स्लाइम एक्टिवेटर। देखो पर्सपेक्टिव की बात है, मुझे ये चॉकलेट लग रही है, आपको कुछ और लग सकता है, बस स्ट्रॉबेरी आ जाए इनके बीच में। स्लाइम एक्चुअली में बहुत ही ज्यादा स्टिकी बनी है, इसे हाथ से हटाना भी मुश्किल हो रहा है। ये काफी चिपचिप स्लाइम बनी है, तो स्लाइम को हम देंगे 4 out of 10। ओके बाय।